नमस्कार यूट्यूब चैनल के फैमिली, यूट्यूब चैनल के क्रेज, मेरे दोस्त, मेरे यार, मेरे बहन भाई लोग, मैं फिर से आया हूँ भीम मगर ऑफिशियल चैनल लेकर आपके सामने। थोड़ा हिंदी में कमी है, पर हिंदी में सीख रहा हूँ और हिंदी बोलने का अच्छा प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जो कि आप लोग को समझ में आ जाए। इसलिए मैं थोड़ा बहुत अटक जाता हूँ, आप लोग समझ लीजिएगा और बोल दीजिएगा कि कैसे क्या करना है। मैं थोड़ा कोशिश करूँगा, उस हिसाब से आपके साथ बात करूँगा, आप लोग के साथ अच्छा वीडियो बना के कमेंट में बात करूँगा और आप लोगों का सपोर्ट साथ मिलेगा तो मैं अच्छा कर पाऊँगा। ऐसा है, आप लोग मुझे पसंद करेंगे, मेरी जो यूट्यूब चैनल है, वीडियो है, जो आप लोग पसंद करेंगे और लाइक शेयर कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। आशा करता हूँ आप लोग ज़रूर साथ सपोर्ट देंगे। मैं नेपाल से हूँ, पर मैं अभी इंडिया में 15 से 20 साल हो गए जो मैं जॉब करने लगा हूँ। कंटिन्यू मेरी जॉब चल रही है, आता जाता रहता हूँ और यहाँ पे मैं कुक का काम करता हूँ, खाना बनाने का। और बहुत सालों से वेज, नॉन वेज और पंजाबी, इंडियन, चाइनीज़, तंदूरी, जो भी आइटम है मैं बनाता हूँ। आप लोग यदि कोई डिश का रेसिपी पूछते हैं तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, अगर आप लोग पूछेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट करके पूछेंगे कि ये रेसिपी और ये आइटम का रेसिपी के साथ वीडियो बना के डाल दीजिए यूट्यूब में, बोलेंगे तो मैं आपको वो भी डाल दूँगा और रेसिपी अच्छा लगेगा तो फिर से आप लोग साथ सपोर्ट करेंगे। और मैं जितना भी कोशिश करूँगा कि बहुत अच्छा सा मैं आपको डिश बना के खिलाऊँ या तो बना के रेसिपी दे दूँ। और एक दिन मैं आपको नेक्स्ट वीक में आपको लेके आना हूँ, आपके लिए लेके आने वाला हूँ वेज मोमो, कैसे मेक किया जाता है और मसाला बनाया जाता है वेज मोमो का। मोमोज लवर आप लोग जितने भी हैं, मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मोमो का रेसिपी लेके आने वाला हूँ नेक्स्ट हफ्ता। और आप लोग जितना भी हो सकता है मुझे साथ दीजिए, सपोर्ट दीजिए। एक दिन अवश्य आप लोगों के सामने इससे भी अच्छा वीडियो बना के लाऊंगा, आशा करता हूँ। फिर ले आइतबारे मेलैमा गएको, कान्छीसँग भेट भएको, नछुटिने कसम खाएको, नछुटिने कसम खाएको। झरी उड्यो बादल छुनलाई, यसले गुड्यो माया भेट्नलाई। नमस्कार, मैं थोड़ा बहुत गाना भी गाता हूँ। पर्ख्यौ न पर्ख्यौ, एकैछिन पर्ख्यौ न पर्ख्यौ, बल्ल आयो बल्ल, खुल्यो देख न देख, बल्ल खुल्यो। अब मैले कोसिस गर्दैछु कि अलिअलि डायलगहरू पनि सिकौँ, ऱ्यापहरू पनि आनौँ, तर त्यस्तो चाहिँ अलिक कोसिस गरेको छु। हेरौँ अब आउँदाको दिनहरूमा केही गर्न सकियो भने अब राम्ररी गीत गाउने अनि ब्लगहरू बनाउने विचार छ मेरो। सम्पूर्ण नेपाली दाजुभाइहरू, जहाँ पनि इन्डियामा छरेर बस्नुभएका, विदेशमा छरेर बस्नुभएका दाजुभाइहरू सबै, तपाईँहरूले मलाई साथ सपोर्ट गरिदिनु हुन म बिन्ती गर्दै सब्सक्राइब गर्न आग्रह गर्दछु। म एउटा नेपालीको छोरो, विदेशमा अर्काको देशमा आएर काम गर्ने, बस्ने, खाने अनि घर परिवार छ मेरो, घर परिवार चलाउने गरेको छु। म जस्तै लाखौँ युवाहरू नेपाल, आफ्नो गाउँठाउँ छोडेर विदेशिनु भएको दाजुभाइहरूलाई, सबै तपाईँहरूको फ्यामिलीहरूलाई राम्रो होस्, तपाईँहरूले चाहेको आँटेको कुरा पुगोस् भन्दै म भीमबहादुर मगर अफिसियल च्यानलबाट आएको हुँ। आशा छ मलाई सपोर्ट साथ गरिदिनु हुन तपाईँहरूले सक्नुहुन्छ, माया दिनुहुन्छ भन्ने आशा गर्दैछु। म जस्ता लाखौँ युवाहरू विदेशिनु परेको छ, त्यसै कारण सबैले आफ्नो बाटोमा रहेर राम्रो कार्य गरेर अघि बढ्नु भएको छ। अझै पनि तपाईँलाई उत्तर प्रगतिको शुभकामना दिन चाहन्छु। म अहिले भिडियोमा नयाँ छु, तर पनि म कोसिस गर्दैछु कि
कि भोलि बिहान मन्जिलसम्म पुगौँ भन्ने मेरो आँट साथ सफलता चुम्नको लागि म दिनरात मेहनत गरिरहेको छु र मेहनत मात्रै भएर हुँदो रहन्छ। हजुरहरूले साथ दिन परेको छ। हजुरहरूले साथ, सब्सक्राइब, सेयर, लाइक, कमेन्ट गरी मलाई साथ दिनुहोला भन्दै फेरि नेक्स्ट भिडियोमा भेटुन्छु। जय नेपाल, जय हिन्द, जय भारत, जय माता दी।